हे गाइस, मेरा नाम है आदित्य शुक्ला। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक रूल्स पे। इस आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। और दोस्तों वो क्या है चीज़, तो आज है दोस्तों हमारे पास पोको X2 फ़ोन। दोस्तों ये बहुत ही नया रिसेंटली आया हुआ फ़ोन है दोस्तों। तो मुझे काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप प्लीज़ पोको X2 की अनबॉक्सिंग कीजिए दोस्तों, इसलिए आज मैं आ गया हूँ पोको X2 आपके साथ अनबॉक्सिंग करने के लिए। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आने पे लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए दोस्तों अपने टाइम वेस्ट। दोस्तों आप देख सकते हैं ये है हमारे पास इसका कुछ बॉक्स, हमें कुछ ऐसे देखने के लिए मिल जाता है। आप देख सकते हैं दोस्तों बॉक्स जो है वो येलो और ब्लैक कलर के इसमें कॉम्बिनेशन में बनाया गया है, काफ़ी अच्छा है दोस्तों। सामने यहाँ लिखे हुए मिल जाता है हमें पोको X2 रियलिटी फ्लो 120 हर्ट्ज के, हमें जो है दोस्तों ये रिफ्रेश रेट की स्क्रीन के साथ मिलता है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा ये वर्ल्ड का पहला फ़ोन है जिसमें हमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों साइड में हम देखेंगे अगर तो पोको X2 वही लिखा हुआ है। यहाँ पे दोस्तों कुछ बार कोड वगैरह है यहाँ पे। और दोस्तों इस तरफ अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे हमें इसकी प्राइसिंग वगैरह मेंशन की गई है। जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हैं 6GB 64GB वाला वेरिएंट है हमारे पास। इसकी जो प्राइसिंग है दोस्तों वो है 17,999 की। और दोस्तों आपको फ्लिपकार्ट पे ये फ़ोन अभी अवेलेबल हो जाएगा 16,999 के प्राइसिंग में। दोस्तों अगर और मैं बात करूँ इस बॉक्स कंटेंट्स के बारे में तो दोस्तों हमें इसमें देखने के लिए मिल जाता है एक फ़ोन, एक एडाप्टर, एक USB Type-C केबल, एक सिम इजेक्ट टूल, यूज़र गाइड्स और एक सॉफ्ट केस। तो चलिए दोस्तों मैं इस बॉक्स को जल्दी से आपको खोल के दिखा देता हूँ। दोस्तों बॉक्स को मैं खोल दे रहा हूँ। तो दोस्तों ये है हमारे पास यहाँ पे बॉक्स, और दोस्तों पूरा येलो कलर का है अंदर से। यहाँ पे दोस्तों हमारा फ़ोन है और यहाँ पे है हमारा जो ये इसमें देख लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमें सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे कुछ यूज़र मैनुअल गाइड्स वगैरह हैं। मैं इसको साइड में रख देता हूँ दोस्तों। और साइड में रखने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमें जो है देखने के लिए मिल जाता है एक सॉफ्ट TPU केस, जो सॉफ्ट है दोस्तों काफ़ी, मतलब लेकिन अच्छा है कि हमें कंपनी प्रोवाइड कर रही है। और दोस्तों अब मैं फ़ोन को दिखा देता हूँ आपको। तो ये है हमारे यहाँ पे फ़ोन। मैं फ़ोन जो है इसको खोल के आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये है हमारा फ़ोन। कलर जो है दोस्तों इसका वो है फिनिक्स रेड कलर, जो काफ़ी दोस्तों अच्छा है और काफ़ी शाइन कर रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा दोस्तों। अब रुकिए मैं स्टिकर को हटा देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टिकर हटाने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं जो फ़ोन है वो और काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे दोस्तों अगर मैं फिजिकल अपीयरेंस की बात करूँ तो यहाँ पे हमें नीचे की तरफ देखने के लिए मिल जाता है स्पीकर के साथ ही साथ दोस्तों हमें यहाँ पे माइक्रोफोन देखने के लिए मिल जाता है। Type-C केबल का पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। 3.5mm हेडफोन जैक का भी यहाँ हमें पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। सो इस साइड में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों। और साथ ही साथ ये पावर बटन भी है। तो ये जो है मुझे फीचर काफ़ी अच्छी लगी इस फ़ोन के बारे में दोस्तों। साथ ही साथ यहाँ पे हमें वॉल्यूम अप डाउन की भी बटन देखने के लिए मिल जाते हैं दोस्तों। इस साइड में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हमें सिम इजेक्टर टूल के भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पे ऊपर की तरफ यहाँ पे हमें एक और माइक्रोफोन देखने के लिए मिल जाता है। और साथ ही साथ हमें यहाँ पे दोस्तों आयर ब्लास्टर देखने के लिए मिल जाता है, क्योंकि दोस्तों ये MI प्रोडक्ट है तो इसमें आयर ब्लास्टर होना तो ज़रूरी है ही। और दोस्तों पीछे की तरफ मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको 4 कैमरा देखने के लिए मिल जाते हैं दोस्तों, जो कि हैं दोस्तों 64 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस। और साथ ही साथ हमें यहाँ पे डुअल टोन LED फ्लैश भी देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको ये जो चीज़ आप देख रहे हैं यहाँ पे, अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि यहाँ पे कुछ अंदर से इसको ऐसा कार्व किया हुआ है, या मतलब यहाँ पे कुछ अनइवन नहीं है दोस्तों, ये बस एक इसी तरह का दोस्तों यहाँ पे आपको एक पैटर्न देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों। यहाँ पे कंपनी ब्रांडिंग पोको की गई है। और अब मैं दोस्तों इस फ़ोन को आपको जो बूट है वो यानी रीस्टार्ट मतलब स्टार्ट करके मैं आपको सेटअप करने के बाद दिखा देता हूँ दोस्तों। ये है हमारे यहाँ पे USB का जो एडाप्टर, आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी भारी एडाप्टर है दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों अगर मैं पावर आउटपुट की बात करूँ तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो पावर आउटपुट है वो है दोस्तों 5 वोल्ट 3 एम्प्स का दोस्तों। एक फास्ट चार्जर है ये दोस्तों, 18 वाट का फास्ट चार्जर है। और 54 मिनट में दोस्तों कंपनी क्लेम करती है कि ये फुल चार्ज हो भी जाता है। तो यहाँ पे हमें Type-C देखने के लिए मिल जाता है। तो ये है USB केबल दोस्तों। USB केबल ठीक है, एवरेज साइज इतना हमें देखने के लिए मिल जाता है। सो गाइस मैंने फ़ोन जो को है दोस्तों वो मैंने बूट कर लिया है दोस्तों। आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट काफ़ी फास्ट है। मैंने यहाँ पे मेरा फिंगरप्रिंट लगा लिया दोस्तों। आप देख सकते हैं, देखिए मतलब ये फिंगरप्रिंट बहुत 1 सेकंड के अंदर ही खुल जाता है दोस्तों। तो फिंगरप्रिंट जो है इसका बहुत ही फास्ट है दोस्तों। फ़ोन को आप होल्ड करेंगे, थोड़ा सा फ़ोन हैवी है पर आप यूज़ टू हो जाएंगे जब तक आप यूज़ करना स्टार्ट कर देंगे दोस्तों। और इसकी जो कलर है दोस्तों मुझे काफ़ी पसंद आई। और साथ ही साथ दोस्तों पीछे जो है आपको वो जो है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है। और दोस्तों सामने की तरफ भी आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने के लिए मिल जाती है। यानी कि दोस्तों जो फ़ोन है इसमें आपको प्रोटेक्शन काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिल जाती है दोस्तों। अगर मैं बात करूँ अब इसके कैमरा की तो मैं आपको दिखा देता हूँ। कैमरा में जाके तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है इसका कैमरा।
पीछे दोस्तों हमें क्वाड कैमरा देखने का मिल जाता है। यहाँ पे हमें काफ़ी सारे मोड्स देखने के लिए मिल जाते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे अगर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है दोस्तों यहाँ पे इसका अल्ट्रा वाइड लेंस, ये है दोस्तों यहाँ पे इसका नॉर्मल, और ये है दोस्तों इसका थोड़ा जूम इन करके लेंस है ये वाला दोस्तों। और मैं और आपको इसके मोड दिखाऊं तो ये है हमें यहाँ पे स्लो मोशन। दोस्तों स्लो मोशन के लिए है कि इसमें आपको लाइट काफ़ी लगता है स्लो मोशन को रिकॉर्ड करने के लिए दोस्तों। अगला है यहाँ पे शॉर्ट वीडियो, इसमें आप छोटे छोटे 15-15 सेकंड्स के दोस्तों वीडियो क्लिप्स बना सकते हैं दोस्तों। अगला है यहाँ पे वीडियो। दोस्तों मैं आपको वीडियो में दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे आपको काफ़ी सारे व्लॉग मोड्स देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। दोस्तों मैं आपको इसमें एक छोटा सा ऐसा करके दिखा देता हूँ ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि व्लॉग मोड होता क्या है। दोस्तों इसमें आपको क्या करने होते हैं, आपको छोटे छोटे क्लिप्स लेने होते हैं ऐसे। तो दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ क्लिप्स लेके। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे कि, तो दोस्तों मैं जल्दी जल्दी कैसे कैसे कर ले रहा हूँ ताकि मैं आपको बस एक ओवरव्यू देना चाहता हूँ कि ये कैसे वर्क करता है। हाँ दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है यहाँ पे ये अपने आप ऑटो मर्ज कर लेता है फाइल्स को और एक अच्छी सी एक वीडियो क्लिप हमें बना के दे देता है। तो दोस्तों ये भी जो है वो काफ़ी अच्छा एक फीचर हमें देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों अब मैं बात करता हूँ इसके स्पीकर्स के बारे में। अगर दोस्तों हमें यहाँ पे, तो दोस्तों चलिए मैं आपको इसमें एक जो है वो सॉन्ग प्ले करके दिखा देता हूँ ताकि आपको भी इसका एक आइडिया मिल जाए कि इसकी जो स्पीकर वॉल्यूम वो कैसी है। देख सकते हैं यहाँ पे जो इसकी जो स्पीकर की वॉल्यूम है दोस्तों वो हमें काफ़ी लाउड देखने के लिए मिल जाती है और काफ़ी क्लियर है, तो वो भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा दोस्तों। अगर मैं आपको बात करता हूँ इसकी जो पंच होल है, जो दोस्तों इसकी जो सबसे मेन की फीचर है, तो दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको 2 मोड भी देखने के लिए मिल जाते हैं दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको पहले सेटिंग्स में जाके दिखा देता हूँ कि हमारा जो फ़ोन है वो कौन सा एंड्रॉइड वर्जन पे रन कर रहा है दोस्तों। तो अबाउट फ़ोन में जाके मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पे तो हमारा जो एंड्रॉइड वर्जन है दोस्तों वो है हमारे यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन 10, यानी जो है दोस्तों ये लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन पे वर्क कर रहा है दोस्तों। यहाँ पे हमें 2 मोड देखने के लिए मिल जाता है एंड्रॉइड 10 वर्जन में, डार्क मोड और ये है हमारा लाइट मोड। दोस्तों आपको करना क्या है, अगर मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि अब मैं आपको यहाँ पे हमें ये जो डुअल पंच होल है वो देखने के लिए मिल जा रहा है दोस्तों। अब मैं जो है आपको इस पंच होल को जो है वो सेपरेट भी आप कर सकते हैं, पर दोस्तों उसके लिए आपको एक स्पेसिफिक थीम लगाना होता है, तो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। तो आपको चल जाना है यहाँ पे दोस्तों थीम्स वाले सेक्शन में। यहाँ पे आप दोस्तों आप चले जाइए थीम्स वाले सेक्शन में, यहाँ पे चले जाइए माई पेज पे दोस्तों। यहाँ पे जो मैंने वो थीम ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, उस थीम का नाम है दोस्तों एंड्रॉइड क्यू स्टॉक। तो आप भी इसको डाउनलोड करके एक बार अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करते ही दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो यहाँ पे डुअल पंच होल जो है वो सेपरेट हो गया दोस्तों। आप यहाँ पे देख सकते हैं, देख लीजिए दोस्तों। अब मैं आपको इस फ़ोन की जो है वो HDR10 में कोई भी एक वीडियो प्ले करके मैं दिखा देता हूँ दोस्तों। देख सकते हैं स्टारी का दोस्तों, मैं इस वीडियो को प्ले करके दिखा देता हूँ ताकि आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि इसमें आपको कैसा जो है क्वालिटी देखने के लिए मिल जाता है। मैं इसको फिर टू स्क्रीन कर देता हूँ और यहाँ पे दोस्तों मैं क्वालिटी जो है उसको रख देता हूँ 1080p 60 HDR पे। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें जो वीडियो क्वालिटी है वो भी काफ़ी शानदार देखने के लिए मिल जाती है। और अगर मैं बात करूँ दोस्तों इस फ़ोन के बारे में कंक्लूड करना चाहूँ मैं, तो आपको बोलूँगा कि ये मेरी तरफ से बेस्ट फ़ोन है। अंडर 20,000 में दोस्तों 15,999 में आपको ये फ़ोन अवेलेबल हो जाएगी फ्लिपकार्ट पे सेल में दोस्तों। ये जो फ़ोन है, लेकिन दोस्तों फ़ोन जो है वो सिर्फ फ्लैश सेल में मिलता है, तो अगर आपको चाहिए तो आपको ऑलरेडी पहले से प्रिपेयर होना पड़ेगा। दोस्तों इस फ़ोन में गेमिंग की बात करूँ तो गेमिंग में दोस्तों यहाँ पे है इस फ़ोन में 730G का स्नैपड्रैगन प्रोसेसर, जो गेमिंग में आपको काफ़ी स्मूथ और काफ़ी शानदार एक्सपीरियंस दे देता है। तो दोस्तों इस फ़ोन को अगर आप लेना चाह रहे हैं तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि आप इस फ़ोन के साथ में बिना किसी डाउट के एकदम क्लियरली जा सकते हैं दोस्तों। हाँ, वीडियो खत्म करने से पहले एक मैं बात कहना चाहूँगा दोस्तों। आज के टाइम हमारे यहाँ पे कोरोना वायरस जो आप जानते हैं बहुत ही फैल चुकी है, तो दोस्तों आप इससे प्रिकॉशंस कैसे लेना है वो तो जानते ही हैं दोस्तों। खुद को हाइजीन मेंटेन कीजिए, हाथ हमेशा साफ रखिए और कोई भी चीज़ को छूने के बाद जो है दोस्तों थोड़ा सा सैनिटाइजर लेके आप अपने हाथ में अप्लाई कर लीजिए उसको, जिससे दोस्तों आप जो है वो कोरोना फ्री रहें। और दोस्तों हमारे इस कोरोना से लड़ने में आप सब लोग कोऑपरेट कीजिए और हम मिलकर इस कोरोना वायरस को मार देंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा हमारे चैनल को। अगले वीडियो तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।